चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा द कॉस्ट प्राइस ऑफ 2 डजन बनाना इज 32 रुपीज आफ्टर सेलिंग 18 बनाना एट द रेट ऑफ 12% पर डजन। द शॉपकीपर रिड्यूस टू रेट एज ₹4 पर डजन द परसेंटेज ऑफ लॉस। यानी एग्जामिनर ने क्या कहा, उसके पास में 2 दर्जन बनाना थे। 2 दर्जन मतलब कि 12 दूनी 24 केले थे जिनकी कीमत थी 32 रुपीज़। ये एग्जामिनर ने मुझे दे रखा था कि उसने 2 दर्जन केले 32 रुपये में खरीदे। अब वो कह रहा है उसमें से 18 केले 12 रुपये प्रति दर्जन के हिसाब से बेच दिए। अब एक दर्जन के अंदर कितने केले होंगे, 12, और 12 रुपये दर्जन के हिसाब से बेच रहा है, तो यानी एक केले की कीमत कितनी होगी, 1 रुपये। तो इसे 1 से मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि टोटल उसे कितने मिले, 18 रुपये मिले से बेच के। 24 में से 18 गया तो कितने केले बचे, 6। अब वो कह रहा है कि ना उसकी जो कीमत घटकर ना 4 रुपये होगी पर दर्जन। तो 4 रुपये पर दर्जन होगी, तो 4 को अगर मैं 12 से डिवाइड करूंगा तो मेरे पास में एक केले की कीमत आ जाएगी 6 दूनी 12 2 दूनी 4 यानी कि 2। इन दोनों को ऐड करूंगा तो 20 रुपीज़ आएगा। यानी कि पहले केले की कीमत 32 रुपये थी, अब बेचा कितने में, उसमें 20 रुपीज़ में। दोनों का जो अंतर आएगा वो अंतर कितना आएगा आपका, 12 बटे में 32 गुना में 100 करेंगे हम। 4 तिया 12 और 4 अट्ठे 32, तो 4 दूनी 8 4 2500 25 तिया 75 बटे में आपका 2 बराबर कितना होगा, 37.5% का क्या होगा, उससे आपका लॉस होगा। यानी कि ऑप्शन डी जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।